हेलो गाइस, आप सभी लोग कैसे हैं। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं मार्केट स्टाइल इडली सांभर। तो इडली सांभर बनाने के लिए आपके पास जो भी सांभर बनाने के लिए सब्जियां हों आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो मैंने आलू ले लिया है, बैगन ले लिए हैं, कद्दू ले लिया है, गाजर ले लिए हैं। मैंने साथ में अरहर की दाल को थोड़ी देर भिगा के रखी थी। तो चलिए ये बना लेते हैं। तो मैंने कुकर चढ़ा दिया। कुकर में थोड़ा सा तेल डालेंगे। इसमें राई डाल देना है, कड़ी पत्ता, एक सूखा लाल मिर्च डाल देना है। फिर इसमें मैंने अदरक, लहसुन, हरा मिर्च, प्याज को बारीक जो कट करके रखा था इससे डाल दे के हल्का सा भून लेना है। तो मैंने यहाँ पे जब भून जाएगा तो यहाँ पे हम सब्जियाँ डाल देंगे। तो आपको जो भी सब्जियाँ पसंद हो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। जो सब्जियाँ मैंने चॉप करके रखा था इनको डालकर हमको लो टू मीडियम में सब्जियों को थोड़ा सा भून लेना है ताकि जो हमारा सांभर है काफ़ी टेस्टी बने। तो सांभर हमारी सब्जियाँ भून गई है थोड़ा सा। तो यहाँ मसाले डाल देते हैं कुछ घर के। तो यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है, हल्दी डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल दिए हैं और जो अपनी दाल भिगा के रखी थी अरहर की वो डाल देना है। और थोड़ी देर मसालों को हम भूनेंगे। अब यहीं पे हम डाल देंगे सांभर मसाला। तो मैंने 1 चम्मच सांभर मसाला डाल दिया है और डाल के थोड़ी देर और भून देते हैं मसालों को। तो बढ़िया से भून गया है। तो यहाँ मैंने सहजन डाल दिया है। सांभर में सहजन का टेस्ट अलग ही आता है। तो मैंने 5 से कलियाँ डाल दिया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पे हमको ज़्यादा डालना है। यहीं पे मैंने इमली का पानी भी डाल दिया है, वीडियो शूट नहीं हो पाया है। और ढककर 6 से 7 सीटियाँ मैंने लगा दी है। और ये लीजिए हमारा जो सांभर है ना वो बनकर रेडी है। तो सांभर के साथ खाने के लिए हम इडली बनाएंगे। तो मैं सूजी से बना रही हूँ इडली। तो ये हम सूजी ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे दही। ये थोड़ी सी खट्टी दही है ताकि ये हमारी जो इडली है बढ़िया सा फूले। और अच्छे से इसको मिला लेना है। यहाँ पे हल्का सा हम पानी डालेंगे और एकदम हल्का सा बैटर तैयार कर लेंगे। एक ही तरफ को अच्छे से चला देंगे, इसको मिलाना है हमें। और इसको ढककर 15 से 20 मिनट रख देंगे ताकि जो हमारी सूजी है बढ़िया से फूल जाए। अब यहाँ मैंने तड़का मार दिया है थोड़ा सा राई और कड़ी पत्ता का ताकि टेस्ट बढ़िया आए इडली का। और चलिए अभी इडली बना लेते हैं। तो मैंने इडली वाला बर्तन रख दिया है, उसमें पानी रख कर ढककर ताकि अच्छे से वो गर्म हो जाए। अब यहाँ पे ये अच्छे से हमारा बैटर जो है वो रेडी है। तो यहाँ हम डाल देंगे इनो 1 पैकेट और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एक ही डायरेक्शन में हम बढ़िया से इसको घुमाएंगे। ज़्यादा हमको नहीं घुमाना है, नहीं तो यहीं ये फूलने लगता है। ये देख सकते हैं इस तरीके से तैयार है। तो इडली वाला बर्तन हम ले लेंगे, उसमें हल्का सा तेल लगा लेंगे ताकि हमारी इडलियाँ चिपके नहीं, तुरंत निकल जाएं। और एक एक 2-2 चम्मच करके इस तरीके से इसमें भर देंगे और इडली वाले बर्तन में रख देंगे इसे। और ढककर इसको हम स्टीम होने देते हैं। तो इसको हम स्टीम होने देंगे। 3 से 4 मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो देख सकते हैं जो हमारी इडली है बनकर रेडी है, वो डबल हो गई है फूलकर। और चाकू से इस तरह से चेक करेंगे, अगर चाकू को चिपक नहीं रही है तो इडली जो हमारी बनकर रेडी है। तो इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं एकदम फ्लफ़ी हमारी जो इडली है ना, फूली फूली सी और जालीदार हमारी इडली है ना, वो बनकर रेडी है। आप देख सकते हैं। तो घर में एकदम आसान तरीके से हम इडली बनाकर खा सकते हैं। ये देख सकते हैं और कितनी फूली फूली हमारी इडलियाँ एकदम जालीदार बनकर रेडी हैं। साथ में मैंने सांभर भी बनाया है खाने के लिए, उसके साथ मैंने मूंगफली की चटनी भी बनाई है।